क्या कभी तुमने सोचा कुछ लोग सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? नहीं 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 नहीं, मम्मी आपकी बात नहीं कर रहा। तौबा तौबा तौबा, ऊपर वाला माफ करे। ना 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 ना। देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जागे हुए होते हैं तो हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता है। पर हम सोते हैं तब हमारी मसल से रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल से रिलैक्स होंगे। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वह जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होगा यह कि जहाँ से हवा अंदर जाती थी वह जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से दूर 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 वाइब्रेट होएगी और बस जनरेटर चालू। मम्मी यार